हेलो एवरीवन, आज मैंने ये ब्यूटीफुल सा वाटरफॉल माउंटेन बनाया है। इसे मैंने थर्मोकॉल से बनाया है। आज हम इसे बनाना सीखेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। तो आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है। आप भी इसे घर पर आसानी से बना सकते हैं। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।